दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि सीलिंग फैन को फास्ट रनिंग करते समय क्या-क्या चीज़ करना पड़ेगा। जो कि देख सकते हो हमारे पास एक छोटा-सा सीलिंग फैन है और ऑन करते समय देखते हैं ये फैन कुछ इस तरीके से चल पाते हैं। जो गाइस देख सकते हैं कुछ धीमे-धीमे ये फैन चल रहा है। और गाइस देखते हैं इस वीडियो में जो फैन को फास्ट चलाने के लिए हमें क्या-क्या चीज़ करना पड़ेगा, जो गाइस आज की इस वीडियो में हम दिखाने वाले हैं। और गाइस आपका ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। और गाइस चलिए अब देखते हैं हमें क्या-क्या चीज़ करना पड़ेगा। तो गाइस आपका ये वीडियो कैसा लगा, पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो गाइस चलिए फ्रेंड वीडियो यहीं पर रख देते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।